हेलो दोस्तों, मेरा नाम शिवांश है और आप देख रहे हैं ऑटो पार्ट्स इन्फो। तो ये हमारे पास आर्टिगा गाड़ी है और इसमें इशू ये आ रहा है कि गाड़ी जब स्पीड भगा रहे हैं तो एक आवाज़ सी आ रही है। गाड़ी अभी बॉडी शॉप से रिपेयर हुई है, आप देख सकते हैं ये आवाज़ फील हो रही होगी आपको। जब एक्सीलेटर लेते तो ये फील हो रही है ना, और भगाना आप देख सकते हैं आवाज़ आ रही है। एक्सीलेटर जैसे ले रहे हैं तो आ रही है, एक्सीलेटर नहीं है नहीं आ रही है। इसमें इशू ये आ रहा है कि इसका जो डैशबोर्ड है और कांच के बीच का जो गैप है बहुत ज़्यादा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पूरा का पूरा गैप ज़्यादा है, और जबकि उस साइड का गैप नहीं है। इधर गैप बहुत ज़्यादा दिख रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे ये आपको गैप बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा, जबकि उस साइड पे आपको गैप इतना नहीं दिख रहा होगा। तो इस गैप के कारण से ये आवाज़ आ रही है। मैं इस गैप में थोड़ा सा ये कपड़ा है मेरे पास, इसको लगाता हूँ और फिर अपन देखेंगे। तो ये मैंने कपड़ा लगा दिया अभी, और आप अभी देख सकते हैं मेरी गाड़ी की जो स्पीड है 100 के ऊपर है। और एक्सीलेटर लेना, अभी एक्सीलेटर भी ले रहा है। जो आपको पहले आवाज़ आ रही थी वो आवाज़ आपको फील नहीं होगी। छोड़ना एक्सीलेटर, अभी एक्सीलेटर छोड़ रहे हैं और एक्सीलेटर बार बार रिपीट करना है यही चीज़, एक्सीलेटर लेना छोड़ना ऐसे लेना एक्सीलेटर। भगाओ से भगाओ भगाओ। गाड़ी की स्पीड अपनी बढ़ रही है, 120 के करीब पहुँच चुकी है, और आप देख सकते हैं कोई ऐसी आवाज़ नहीं है। तो मैं निकालता हूँ, ये देख सकते हैं आवाज़ आना चालू हो गई। तो इसके गैप के कारण से आवाज़ आ रही है, गैप एडजस्ट करेंगे और हमारी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। तो आई होप आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग ऑटो पार्ट्स इन्फो।